तो ये पीस सेटअप मैंने सिर्फ 20,000 में परचेज किया है एंड इसकी सामग्री जानकर तो आप यही बोलोगे। झूठ बोल रहा है। इसमें लगा है i7 का 8 जनरेशन प्रोसेसर, 16 GB की डुअल चैनल DDR4 रैम एंड WD का ब्लू, 500 GB NVMe स्टोरेज, गीगाबाइट का ये मदरबोर्ड, 450 वाट का पावर सप्लाई, ये साइलेंट कैबिनेट, ये बड़ा सा मॉनिटर, प्लस ये माउस एंड कीबोर्ड एंड ये पूरा सेटअप मैंने OLX से बाय किया था, यानी कि ये सेकंड हैंड है। पर्सनली मुझे तो ये वर्थ इट लगा, लेकिन आप मेरे को ये जरूर बताना क्या मैं इसमें GTA 6 चला पाऊंगा।